मैं चिराग से पूछना चाहूंगा, ड्राइवर केबिन के अलावा जो हमारा नेटवर्क सुधरा है, हमारे जो रोड सुधरे हैं, उससे कितना असर हुआ है ड्राइवर के लिए? डेफिनेटली बहुत जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ है उससे काफ़ी सारे लोग ड्राइवर्स अभी भी मतलब दे आर सेफ, एक्सीडेंट्स कम हो गए, तो ऑटोमेटिकली एम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है, लोग ड्राइवर्स बन रहे हैं। पर ड्राइवर अगर जो हमको रियली चाहिए कि लोग ट्रांसफॉर्म हो ड्राइवर, जैसे ड्राइवर का बेटा ड्राइवर बने, तो उसके लिए रिकग्निशन बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। जैसे कि अभी ये लिखा हुआ है ट्रांसफॉर्म ट्रकर्स अभियान, ऐसा होना चाहिए कि ट्रांसफॉर्म योर एटीट्यूड टुवर्ड्स ड्राइवर, दिस इज मस्ट। तो हमें ये अभियान चाहिए कि चेंज योर एटीट्यूड टुवर्ड्स ड्राइवर, बिकॉज ड्राइवर कोई क्रिमिनल नहीं है, ड्राइवर कोई चोर नहीं है, ड्राइवर एक इंसान है जो अपने घर से दूर मेहनत करके जा रहा है। और ऐसा नहीं है कि ड्राइवर नहीं बनना है, पर कुछ चीज़ें हैं जहाँ पे रिस्पेक्ट नहीं है, वो चीज़ें उनको वो आने नहीं दे रही ड्राइवर बनने। जैसे मैं ड्राइवर का जो पूछूं कि आपके बेटे को ड्राइवर बनाओ, मना कर देता है, जबकि आज अगर जो हमारी कंपनियों में, काफ़ी सारी कंपनियों में आई नो ट्रिप वाइज जहाँ पे होता है, तो ड्राइवर एवरेजली 30-35 हज़ार रुपया महीना कमा भी ले रहा है, जो कमा भी रहा है, पर फिर भी नहीं आ रहा है क्योंकि रिस्पेक्ट नहीं है। अगर जो लोग अपना एटीट्यूड चेंज करें तो आई एम श्योर कि ड्राइवर्स बढ़ेंगे, लोग ड्राइवर बनेंगे। आज ओला उबर में भी जो ड्राइवर बन सकते हैं, तो हमारे ट्रकों पे क्यों नहीं बन सकते? बन सकते हैं, बट एटीट्यूड चेंज करो तो पूरा इंडस्ट्री बदल सकता है हमारा।